ठंड शुरू होते ही बस एक ही आवाज हर घर में गूंजती है। पर क्या आपने कभी सोचा है ये ठंड हमें खांसी क्यों देती है? सबसे पहले तो ये समझो कि हमारा शरीर खुद ही अपने आप में एक डॉक्टर है जो किसी भी बीमारी या परेशानी को खुद ही पहचान लेता है। देखो, ऐसा लोग समझते हैं कि जब ठंडी हवा हमारे गले से टकराती है तो गले की नस सिकुड़ जाती है, गला सूख जाता है और खांसी शुरू। पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दरअसल हमारा शरीर 3 प्रवृत्तियों से युक्त होता है। वात, पित्त और सबसे ऊपर चेस्ट से लेकर सिर तक कफ होता है। ये ठंड पाकर चेस्ट में जम जाता है और कफ असंतुलित हो जाता है, जिससे खांसी शुरू हो जाती है। पर 1 मिनट, इसका रोकथाम भी है। ज्यादा कुछ नहीं, बस रोज सुबह एक आंवला